أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون حاضرین گرامی حرمت والے مہینوں میں سے خصوصی طور پر ذوالحجہ میں جو نیک اعمال انجام دینے ہیں اور جن کاموں سے پرہیز و گریز کرنے ہیں ان کے تعلق سے بات چل رہی ہے, اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ المدینۃ خیر لہم لو کانوا یعلمون, مدینہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے اگر ان کو علم ہوتا. مدینے کا پرانا نام ہے یثرب, جیسے مکے کا پرانا نام ہے بکہ. پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کر کے آنے کے بعد اس کا نام ہوا مدینۃ الرسول, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر, مدینہ کے معنی شہر. مدینے کے فضائل اور احکام میں سے یہ ہیں کہ جس طرح سے ابراہیم علیہ السلام نے مکے کو حرم قرار دیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کو حرم قرار دیا. مدینہ آنے کے بعد صحابہ اکرام بیمار پڑنے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ حبب الینا المدینہ, مدینہ ہمارے لیے محبوب بنا دو, مکے سے بھی زیادہ محبوب بنا دو. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے مد اور سا کے تعلق سے برکت کی دعا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ تو ہمارے سا میں اور مد میں, جو پیمائش کا آلہ ہے سا اور مد, اس میں برکت عطا فرما. تو مدینے کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وطن بنا لیا تو جس طرح سے مکے سے آپ نے ٹوٹ کے محبت کیا تو مدینے سے بھی آپ نے محبت کیا. اب حج اور عمرے کے سفر میں مدینے کی زیارت کرنا کیسا ہے, ایک بات بنیادی طور پر یہ دماغ میں رکھیں کہ حج اور عمرے کے رکن میں سے یا پارٹ میں سے نہیں ہے مدینے کی زیارت. اگر کوئی آدمی حج عمرے کو جاتا ہے اور مکہ جا کے حج عمرہ کر کے واپس آ گیا, اس کا حج عمرہ مکمل ہوگا, کوئی نقص نہیں آئے گا. تاہم سلف صالحین کا یہ طریقہ رہا, چونکہ مدینے کی بھی فضیلت ہے تو مدینہ بھی جائیں, سلف صالحین بھی جب مکہ حج عمرے کے لیے گئے تو مدینہ جاتے رہیں, تو مدینہ جائیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن مدینہ جانا ایک ضروری پارٹ نہ سمجھیں. مدینے کی زیارت ہمیں کس نیت سے کرنا چاہیے, کس اعتبار سے جانا چاہیے؟ صرف قبر رسول کی زیارت, قبر رسول کی زیارت سے کی غرض سے جانا یہ درست نہیں ہے, بلکہ مدینے کی زیارت مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی نیت سے جانا ہے, کیونکہ وہاں پر ایک رکعت نماز 1000 کے برابر ہے, مکے میں 1,00,000 کے برابر ہے اور مدینے میں 1000 کے برابر ہیں. تو مدینے کا سفر ہو مسجد نبوی میں جا کر نماز پڑھنے کے لیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد, تین مسجدوں کے علاوہ ثواب کی نیت سے رخت سفر نہیں باندھا جائے گا, اور ان تین مسجدوں میں سے مسجد حرام ہے, مسجد نبوی ہے اور بیت المقدس ہے. تو ثواب کی نیت سے, ثواب کی نیت کس میں ہوگی؟ آپ وہاں جا کر جو نماز پڑھیں گے اس کی نیت کے ساتھ جانا ہے. اب ہاں اس کے بعد وہاں قبر رسول ہیں, آپ وہاں جائیں قبر کی زیارت کریں,
क्योंकि सिर्फ कब्र की जियारत के मकसद से जाना यह गलत है। वो भी एक मस्जिद है, तो मस्जिद में दाखिल होते हुए मस्जिदें में दाखिल होने की जो दुआ है वो पढ़ें। फिर उसके बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा बैना बैती या मा बैना मिंबरी व बैती रौदतुम मिन रियादिल जन्ना, मेरा घर और मिंबर के दरमियान का जो हिस्सा है, जो जगह है, ये जन्नत का बागीचा है, जन्नत की क्यारियां हैं, जिसको रियाजुल जन्ना कहा जाता है। मुमकिन हो सके वहां नमाज पढ़ें, वहां जाएं, ठीक है। फिर उसके बाद आलिल ने लिखा है कि भाई रियाजुल जन्ना में नमाज पढ़ना बेहतर है या मस्जिद नबवी की पहली सफ में बेहतर है, क्योंकि पहली सफ अभी जो है ना वो रियाजुल जन्ना से आगे है। तो अहले इल्म ने लिखा कि पहली सफ में नमाज पढ़ना अफजल है, पहली सफ में आप नमाज पढ़े ये अफजल है रियाजुल जन्ना के मुकाबले में। ठीक है, वहां जाएं। फिर उसके बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र कब्र के पास जाएं, वहां जाकर आप ठहर कर सलाम करें, सलाम करें, सलाम पहुंचाएं। और इस सिलसिले में गलतियां ये होती हैं कि जो लोग यहां से जाते हैं उनको ये बोल के भेजना कि आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रौज़ा मुबारक के पास जा रहे हो, मेरा सलाम अर्ज करना, सब की तरफ से सलाम लेकर जाते हैं और वहां जाके पहुंचाना, ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हमें और आपको नहीं दी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लु अलैया, तुम लोग मेरे ऊपर सलाम और दरूद भेजा करो, हैसुमा कुन, तुम जहां कहीं भी तुम रहो, क्योंकि तुम्हारी सलाह तुम्हारे दरूद मुझ तक पहुंचाए जाते हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुतय्यन कर दिया है, सारी दुनिया से दरूद को इकट्ठा करते हैं और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वक्त में उनकी रूह वापस कर दी जाती है, सही हदीस है ये, और उसके बाद आप सारे सलाम का जवाब देते हैं। अब यहां पर यह इस्तदलाल कि सारी दुनिया में हर वक्त दरूद पढ़ा जा रहा है तो हर वक्त नबी कब्र में जिंदा है, क्योंकि ये जो है कि दरूद का जवाब देने के लिए आपकी रूह को वापस कर दी जाती है। तो याद रखो शरीयत में गेसिंग नहीं चलती है, कयास नहीं चलता है। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं कि छीन वापस करना इस बात की दलील है कि छीना जाता है, और ना हर वक्त है तो वापस करने का क्या मतलब है। आपके पास एक चीज है, मैं कहूं मैंने आपको वापस कर दिया तो वो बेवकूफी होगी ना। जो चीज आपसे ले ली जाए फिर उसको वापस कर दिया जाए तो वापस करना खुद इस बात की दलील है कि नबी से रूह छीन ली जाती है ना। ये बहुत बड़ी दलील है, बहुत बड़ा इस्तदलाल है, और ये हर वक्त की बात नहीं है। सारे दरूद इकट्ठा करने के बाद एक वक्त मुतय्यन होता कब है अल्लाह बेहतर जानता है, उस वक्त रूह लौटा दी जाती है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका जवाब देते हैं। आप वहां पहुंचे हैं, वहां पहुंचकर अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह कह सकते हैं क्योंकि नजदीक है। या का लफ्ज नजदीक के लिए आता, नजदीक है, अब कहो अस्सलामु अलैका रसूल अल्लाह, ऐसा सलाम करें। थोड़ा आगे खिस जाएं, अस्सलामु अलैका या अबा बकर, थोड़ा और आगे खिसे, अस्सलामु अलैका या उमर, बस खत्म। वहां चीटी फेंकना, वहां खड़े होकर दुआ करना और जो है मन्नते समाजते करना, ये बिल्कुल साबित नहीं है, ये गलत बात है, याद रखो। सिर्फ अब जाओ, वहां ठहरो, सलाम करो, इतने बात कहकर आगे निकल जाओ। अब देखेंगे वहां पर जो सऊदी गवर्नमेंट अल्लाह हिफाजत फरमाए कि उसके जो पुलिस रहते हैं वहां पर जल्दी जल्दी खाली करो खाली, क्योंकि वहां ठहर कर दुआ करना मांगना ये साबित नहीं है। किसी भी कब्र के सामने ठहर के दुआ करना ये साबित नहीं है, दुआ अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगना है। तो वहां पर ठहरना ये गलत है। क्या करना मैंने बता दिया, क्या नहीं करना। फिर उसके बाद अब आगे जाएं। अब क्या करते हैं कुछ लोग, वहां से चोरी छुपी मिट्टी लाने की कोशिश करते हैं, और कुछ बाहर मार्केटों में बिकता है कि ये रौज़ाए रसूल के धूल झाड़ने के बाद जो मिट्टी है वो है। लोग बेवकूफ बन के वो लेकर आते हैं, पता भी नहीं चलता है कि कब उसकी झाड़ू लगाई जाती है और मिट्टी ले जाके धूल ले जाके कहां फेंकते हैं, किसी को कानो कान खबर नहीं होती है। ये सब गलत बातें याद रखो। फिर उसके बाद लोगों में ये भी बातें हैं कि चलो वहां जाकर क्या करते हैं, कुछ चीटियां पुड़िया फला फला के सलाम अंदर फेंकने की कोशिश करते हैं, ऐसे बिदात तो खुराफात अंजाम ना दें। फिर उसके बाद बकी कब्रस्तान, जिसको लोग जन्नतुल बकी कहते हैं, जन्नतुल बकी किसी हदीस से साबित नहीं है, उसका नाम जन्नतुल बकी नहीं है बल्कि उसको बकी अल गरकद कहा जाता है हदीस में, क्योंकि वहां पर बरगद के बड़े बड़े दरख्त थे,
बरगद यानी बनियान ट्री जो होता है ना, बड़े बड़े दरख्त थे, इसीलिए उसको बकी अल गरकद कहा जाता, आज उसका नाम है बकी कब्रस्तान। बकी सिर्फ बकी है, जन्नतुल बकी नहीं है। बकी में जाएं और वहां जाकर आपको क्या करना है, ज्यारत करना, वहां खड़े होकर दुआ करना, फरियाद करना, मांगना नहीं। साहब इकराम में से बहुत सारे साहब इकराम की कब्रें वहां पर हैं, अलील में लिखा है तकरीबन 30,000 साहब इकराम तकरीबन मदफून है वहां पर। तो अब ये सोचो देखो, 30,000, 1,24,000 साहब इकराम, मदीने में सिर्फ 30,000 हैं, बाकी कहां गए, सब दावत तबलीग के लिए मुख्तलिफ जगहों में निकल गए, कहां किसकी कब्र है पता भी नहीं है। इतने बड़े बड़े औलिया अतकिया थे ये, जिनकी विलायत की गवाही अल्लाह ताला ने दी है, लेकिन कहां है कब्रें पता ही नहीं है। और आज जो वली नहीं है उनकी कब्रों के साथ क्या क्या हो रहा है। याद रखो, इन सब बातों से परहेज गुरेज करें, ज्यारत करके इबरत हासिल करके कब्र ज्यारत कब्र की जो दुआ है वो पढ़ के वापस आ जाएं। अब क्या अस्सलाम अलैकुम या दार कौम मुमिनीन, इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, अस्सलाम अलैकुम या अहले दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन, इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, या नसअलुल्लाह लना वलकुम अल आफिया, इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून। ऐसे मुख्तलिफ दुआएं हैं, पढ़ें। अस्सलाम अलैकुम या अहले कुबूर, इग़फिरुल्लाह लना वलकुम, अंतुम सलफना व नहनु बिल अथर, ये मशहूर दुआ है। इस रिवायत में थोड़ा सा कलाम है लेकिन ठीक है, ये भी पढ़ा जा सकता है। जो दुआ है ये पढ़ें। मदीने में उहद के मैदान भी जाएं, जहां पर 70 साहब इकराम उहद के मैदान में शहीद कर दिया गया, वहां जाएं, जाने के बाद इबरत हासिल करें, वहां ठहर कर दुआ करना, किसी भी कब्र के पास कब्रिस्तान के पास दुआ करना जायज नहीं है। जाए वहां पर भी कब्र ज्यारत करने की जो दुआ है वो दुआ पढ़ें। और याद रखिए, मदीने की जो ज्यारतें हैं, दो तरह की ज्यारतें हैं, एक है ज्यारत शरईया और एक है ज्यारत तारीखिया। तो मैं आपको शरई ज्यारत बता रहा हूं कि शरीयत में जिन ज्यारतों के बारे में है, उनमें से एक है मस्जिद कुबा की जियारत जरूर फरमाएं। मदीने में रहकर उम्रे का सवाब हासिल करना चाहते हैं तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन नसाई और इब्ने माजा की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और इसके बैकग्राउंड में आलिम ने यह भी लिखा है कि सहाबा इकराम जब हिजरत करके मदीना गए तो उन्होंने अल्लाह के रसूल से यह दरख्वास्त की, अल्लाह के रसूल हम मक्के में थे तो बार बार उमरा करते थे, अभी ये तकरीबन 500 किलोमीटर सफर करके जाना बार बार तो मुमकिन नहीं है, उस जमाने में कोई तेज रफ्तार सवारी तो थी नहीं, अब यहां तो हम तो बार बार उमरे से महरूम हो गए। तो नबी ने कहा, एक काम करो, तुम अपने घर से वुजू बनाओ, अपने घर से वुजू बनाओ, वुजू बनाने के बाद मस्जिद कुबा जाओ, मस्जिद कुबा जाकर दो रकात नफिल पढ़ लो, मुकम्मल एक उमरे का सवाब मिलेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हर सनीचर को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाया करते थे, हर हफ्ते को सैटरडे को आप मस्जिद कुबा जाया करते थे, क्योंकि मस्जिद कुबा ही पहली मस्जिद है। मस्जिद नबवी से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके आए तो मदीना आने से पहले मदीने से बाहर कुबा में आप चंद अय्याम वहां पर ठहरे थे, और वहां ठहरने के अय्याम में आपने मस्जिद की तामीर की है। और सूरह तौबा में अल्लाह ने फरमाया, लमस्जिदुन उस्सिस अला तक्वा मिन अव्वल यौमिन अहक्कु अन तकूमा फी, वो मस्जिद जिसकी बुनियाद तकवे पर रखी गई है पहले रोज, ये ज्यादा मुनासिब है कि आप वहां जाएं और नमाज पढ़े। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हफ्ते को जाया करते थे। तो अब यहां से जाने वाले अफराद भी मदीने में रहते हुए उमरा करना चाहते हैं, जो सही उमरा वो करे। मस्जिद आयशा से बार बार उमरा करना साबित नहीं है, जेर राना से उमरा करना साबित नहीं है, ये तो उजर वालों के लिए है, उजर वाली खातून के लिए है जिनका पेंडिंग है, वहां जाकर वो एहराम बांध के आए और उसके बाद तवाफ मुकम्मल करें। ये सही तरीका है कि मस्जिद कुबा जाए, आप अपने रूम में होटल में जहां पर भी वहीं से वजू बना ले, शर्त याद रखो वजू बना लें, यहीं से वजू बना के मस्जिद कुबा जाएं और कुबा जाकर दो रकात नफिल नमाज पढ़ लें, आपके लिए मुकम्मल एक उम्रे का सवाब है। अब जितने बार जाओ, बार बार जाओ, हाँ एक बार गए चाहे कितनी भी रकात पढ़ो, हाँ और भी पढ़ सकते हो लेकिन एक ही उम्रे का सवाब मिलेगा। हाँ फिर आप रूम आ गए दूसरे दिन या तीसरे दिन फिर गए, जब जब आप अपने रूम आके घर आके जाओगे तो उस वक्त आपको एक उम्रे का सवाब मिलेगा। हाजरीन, इनके अलावा जो भी ज़ियारात हैं ये सब तारीखी मुकामात हैं, चाहे वो वादी जिन हो, वादी जिन हो, वहां जाना, ये करना, वो करना, याद रखो ये कोई जिन विन नहीं है, नाम मशहूर है, ये ग्रेविटेशन है। हाँ, जमीन की कशिश, आसमान की कशिश से होता है, और सिर्फ वही नहीं, दुनिया में कई जगहों पर है, ये दुनिया में कई जगहों पर है, लिहाजा उसको जाना कोई जरूरी नहीं है, आप
तारीखी जगह है, हिस्टोरिकल मकाम प्लेसेस है, उस मकसद से जा रहे हैं तो ठीक है जाओ, लेकिन वहां सवाब की नीयत से नहीं जाना है। ऐसे और भी जो मतलब वहां के म्यूजियम है, दीगर चीजें हैं, वहां जाना है जाए ठीक है, और भी दीगर चीजें हैं तारीखी हैसियत से। तो जियारत दो तरह की, एक तारीखी जियारत है और एक शरई जियारत है। तो शरई जियारत में आपको सवाब मिलता, तारीखी जियारत में कोई सवाब नहीं। अब देखने के लिए गर्ज से जाएं, अलबत्ता बिदात खुराफात से गुरेज और परहेज करें। अल्लाह ताला ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की खजूर अजवा के ताल्लुक से फरमाया, अजवा की फजीलत है, अजवा की फजीलत है कि अजवा ये काफी बीमारी के लिए शिफा है, जादू जिन्नत के इलाज के लिए शिफा है और जहरीले चीजों के लिए शिफा है। हाँ ठीक है, आप वहां पर जो सलमान फारसी का बाग है, ये सब जगहों पे जा रहे हैं तो ये सब तारीखी मकामात है, जा सकते, कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन ये जो शरई जियारात हैं, सबसे अहम चीज है मस्जिद नबवी में जाके आपको नमाज पढ़ना है, ये सबसे अहम चीज है। दूसरी सबसे अहम चीज है मस्जिद कुबा जाएं, इन दोनों पर ज्यादा अमल करें बस, बाकी जियारत कब्र करें। हाँ, सहाबा इकराम की बकी जाएं और जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहां जाकर जियारत करते रहें, इसमें भी आपको सवाब मिलेगा। इनके अलावा सब तारीखी चीजें हैं। अब हमें चाहिए कि यहां हज उमरा करते हुए इन तरीकों के मुताबिक किया करें। अब तक मैंने हाजियों से मुतालिक जो अमाल थे वो बयान किए हैं। अब हज से वापस आने के बाद दावतें, हाजी लिखना और मुख्तलिफ तरीके से, क्योंकि फिर दोबारा मैं रिपीट करता हूं जो मैंने शुरू में कहा, आखिर में ही कहता हूं कि अमाल से पहले शैतान कभी रियाकारी में मुब्तला करता है, अमाल बर्बाद करता है। अमाल से पहले रियाकारी नहीं थी, अमाल के साथ करने लगता है, फिर अमाल के साथ भी रियाकारी नहीं, अमाल के बाद करता है। तो आप हज उमरे गए, रियाकारी नहीं थी, हज किए, रियाकारी नहीं है, अमाल से पहले नहीं, हज उमरे से पहले नहीं, हज उमरे के साथ भी नहीं, हज उमरे के बाद आके नेकियां कर लेने बड़ी बात नहीं है, नेकियों की हिफाजत करना ये बहुत बड़ी बात होती है। इसलिए नेकियों की हिफाजत करें और दिखावा गलत चीजों से और गैर शरी चीजों से गुरेज़ और परहेज किया करें। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको और सारे हाजियों को सुन्नत रसूल के मुताबिक हज करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला सब की इबादतों को कबूल फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।